चटपटे और मसालेदार आलू बनाने के लिए हमने यहाँ कढ़ाई में डाला है ऑयल में हमने जीरा डाल दिया है। जीरा हमारा ब्राउन हो गया है। अब हमने खड़े धनिया को हाथों से क्रश करके डाला है। कड़ी पत्ता जाएगा इसमें। अब जाएगा इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट, थोड़ी सी हरी मिर्चा, सबको हम डाल के अच्छे से ब्राउन कर लेंगे इसको। अब हम डालेंगे बॉयल किए हुए आलू और सबको डाल के हम इस ढंग से हिलाते हुए लगातार इसको हम भून लेंगे। अब डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। सबको डाल के हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेगा हरा धनिया, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। सबको हमको इस ढंग से डाल के 2-3 मिनट तक इसी ढंग से इसको भून लेना है। ये हमारा बनके रेडी हो गया है। इसे हम मेरे प्लेट में सर्व करने के लिए निकाल लेंगे।